हे गाइस, वेलकम बैक टू योर ऑन चैनल प्रियंका द फार्मासिस्ट। फ्रेंड्स, अभी थोड़े दिन पहले मुझे फिर से रिक्वेस्ट आई थी कफ की होम रेमेडीज के बारे में। बड़े टाइम से जो है कफ से रिलेटेड होम रेमेडीज लोगों पूछते रहते हैं एंड आई ट्राई कि मैं आप लोगों को कुछ बेस्ट सोल्यूशन ही प्रोवाइड करूं, क्योंकि आजकल कोरोना वायरस का स्केयर भी इंडिया में भी बहुत ज़्यादा बढ़ गया है और कोरोना वायरस का प्राइमरी सिम्टम जो है फीवर विद कफ होता है। तो अगर बच्चों को छोटी मोटी कफ है या अभी कफ स्टार्ट हो रही है तो उसको अच्छे से पकड़ लें और अच्छे से उसके ऊपर कंट्रोल कर लें ताकि बच्चे की कफ बहुत ज़्यादा स्प्रेड ना हो। राइट। तो फ्रेंड्स, क्योंकि जब भी वियान को कफ कोल्ड होता है तो मैं कुछ होम रेमेडीज जरूर ट्राई करती हूँ कोई भी मेडिसिन देने से पहले। तो अगर उन रेमेडीज से उसको इफेक्ट आ जाता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं आता है ओनली देन आई मूव टू द मेडिसिन। राइट। तो अभी कुछ ऐसी रेमेडीज मैं आप लोगों को बताऊंगी जो पर्टिकुलरली वियान के ऊपर बहुत अच्छे से इफेक्ट करती हैं और जिनको यूजुअली मैं ट्राई करती ही हूँ। आई ट्राई कि मैं वही आपके साथ शेयर करूं और आप भी उन रेमेडीज को ही ट्राई करें ताकि आपके बच्चों की भी कंडीशन पहले से बेटर हो सके। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम इसी बारे में बात करेंगे कि बच्चों की कफ को किस तरीके से ट्रीट किया जाए घरेलू उपाय से। तो चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहला आता है वार्म सूप। कोई भी जब सूप आप अपने घर में बनाएं या आप मार्केट से नोर सूप वगैरह या कोई भी सूप लाएं और बच्चे को पिलाएं। सूप से क्या होता है, सबसे पहली बात तो आपको यही याद रखनी है कि सूप देने का मेन मोटिव है लिक्विड डाइट से। जब हम लिक्विड डाइट देते हैं और सूप में थोड़ी सी गर्म लिक्विड डाइट देते हैं तो जो नेजल कंजेशन होता है, नाक में जो रुका हुआ जो जमा हुआ बलगम होता है वो लूजन अप होने लगता है, थिन होने लगता है और थिन होने से बच्चे की जो कंजेशन है वो ठीक होती है। और अगर कंजेशन की वजह से कफ का बहुत ज़्यादा अटैक आ रहा है तो उसको भी बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। ये बात मैं बहुत बार कहती हूँ, आप लोग भी जानते होंगे कि बच्चे को गर्म पानी पिलाना चाहिए कफ के दौरान, क्योंकि बच्चे गर्म पानी इतना नहीं पीते हैं तो सूप उसका बेस्ट ऑल्टरनेट है। आप एक कप बढ़िया सा गरम टमेटो सूप या कोई भी सूप जो आपके बच्चे को पसंद हो इवनिंग टाइम पे सोने से पहले जरूर पिलाएं ताकि उसके नाक का म्यूकस जो है पतला हो जाए और उसको सांस लेने में आराम रहे और कफ का अटैक नाइट टाइम पे जो बहुत ज्यादा होता है वो कम हो जाए। राइट। तो बच्चे को वार्म सूप जरूर पिलाएं। सेकेंड होता है टर्मरिक मिल्क, यानी कि हल्दी वाला दूध। आप सब जानते हैं कि हल्दी वाला दूध कितना ज्यादा इम्पोर्टेंट है। तो क्या करना है, आपको एक ग्लास के अंदर 1 चम्मच या आधा चम्मच सिर्फ हल्दी का डाल करके अपने बच्चे को पिलाना है। ऐसा होता है कि हल्दी जो होती है एक बहुत ही बढ़िया एंटीबैक्टीरियल होती है और एंटी इन्फ्लेमेटरी भी होती है। अगर आप बच्चे को रात को या दिन में 1 ग्लास दूध दे करके हल्दी वाला सुलाते हैं तो उसकी आगे कफ को बढ़ने की फ्रिक्वेंसी बहुत ज्यादा कम हो जाती है और कफ वहीं पे ही स्टॉप होना शुरू हो जाती है। मेरे सब्सक्राइबर ने मुझसे ये भी पूछा था कि उनके बच्चे हल्दी वाला दूध नहीं पीते हैं तो क्या किया जाए। देखिए, इट इज नॉट वेरी इंपॉर्टेंट कि आप डेली बेसिस पे बच्चों को हल्दी वाला दूध पिलाएं, लेकिन अगर बच्चे को कफ है तो आप बच्चे को सिर्फ थोड़ी क्वांटिटी में पिलाना शुरू करें ताकि बच्चे को हल्दी का बेनिफिट जरूर जाए। जैसे कि आप एक ग्लास में से आधा कप बच्चे को दे सकते हैं। राइट। अगर बच्चा आधा कप भी नहीं पीता है, बहुत छोटा बच्चा है, तो सिर्फ 1 या 2 चम्मच भी आप अपने बच्चे को पिला सकते हैं। द मेन एम इज टू गिव योर किड्स हल्दी या टर्मरिक। उससे बच्चे को एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज मिलेंगी, कफ का वहीं पे ही स्टॉपेज होना शुरू हो जाएगा। राइट। नंबर 3 आता है जिंजर एंड हनी। दिस रेमेडीज ऑलवेज वर्क बेस्ट फॉर मी। ये रेमेडी ऐसी है जो हमेशा मेरे लिए बहुत बढ़िया काम करती है, क्योंकि जो जिंजर होता है उसके अंदर एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी होती है। एंटी इन्फ्लेमेटरी होती है यानी कि सोजिश को कम करने वाली प्रॉपर्टी। जब कफ होती है, बार बार खांस के हमारा थ्रोट जो है स्वेल हो जाता है, उसकी वजह से इरिटेशन होने लगती है, दर्द होने लगती है। जिंजर से वो सारी इन्फ्लेमेशन कम होती है और अगर हम हनी डाल देते हैं उसके अंदर, वही इरिटेशन सूद होने लगती है, इजी होने लगती है। दिन में 3 बार 1 चम्मच जो है जूस बना करके बच्चे को पिलाएं। अभी मौसम अच्छा है, आप पिला सकते हैं। बहुत गर्मी में तो जिंजर ज्यादा नहीं दे सकते हैं, अदरक
कम देते हैं, लेकिन आजकल का मौसम है तो आप ये ज़रूर दे सकते हैं। दिन में 3 बार दें। कोशिश करें जब बच्चा सो रहा हो उससे पहले उसको दें, क्योंकि सोने के टाइम पे जो है अपनी जो मेडिसिन होती है या जो भी होम रेमेडी होती है उसको अपना इफेक्ट दिखाने का प्रॉपर टाइम मिल जाता है। तो ये बहुत ही अच्छी रेमेडी है, मेरे लिए ये बहुत बढ़िया काम करती है एंड आई होप कि आपको भी जरूर काम आएगी। नंबर 4, मसाज विद गार्लिक ऑयल। ये ऐसी चीज है जिसको मैंने जब तक नहीं किया था तब तक मैंने उसके इफेक्ट नहीं जाने थे, लेकिन जब मैंने इसको ट्राई किया इसके मैजिकल इफेक्ट सामने आते हैं। क्या करना है कि 1 चम्मच सरसों के तेल के अंदर आपको 1 क्लव जो है गार्लिक यानी कि लहसुन की कूट करके उसको थोड़ा सा गर्म करके उसको अच्छे से भून करके ऑयल को ठंडा करके बच्चे के चेस्ट पे और गर्दन पे और आराम से थोड़ी थोड़ी हल्की हल्की मसाज करनी होती है। ऐसा करने से बच्चे को आप देखेंगे कि मसाज करते करते ही बच्चे की कफ में इफेक्ट आना शुरू होता है। करना क्या है, बच्चा जब नहा करके आए या बच्चे को जब भी आप इस मसाज देना चाहें, बच्चे को लिटा करके आराम से उसकी चेस्ट पे और उसके थ्रोट पे हल्की हल्की मसाज करें। इस रेमेडी को इफेक्ट आने में आधा घंटा अराउंड लग जाता है, लेकिन जब आप मसाज कर रहे हैं कंटिन्यूटी बनाए रखें। बच्चे की कफ आप देखते ही देखते कम होती देख पाएंगे, राइट। तो ये बहुत ही अच्छी रेमेडी है। लहसुन वाला तेल बच्चे के चेस्ट पे या थ्रोट में मसाज करें, उसकी कफ बहुत कम होएगी। अगेन जो ये क्लव होता है, जो ये लहसुन होता है, इसके अंदर भी एंटीवायरल प्रॉपर्टीज होती हैं जो किसी भी वायरस को दूर रखने की शक्ति रखती है और ये बच्चे को इन्फेक्शंस को बहुत दूर रखती है। जितना हम मसाज करते हैं गर्माहट आती है, बच्चे का म्यूकस जो छाती में जमा हुआ बलगम होता है वो ईज होने लगता है और कफ में बहुत ज्यादा आराम पड़ता है, राइट। उसके बाद आता है नंबर 5, तुलसी एंड हनी। तुलसी की प्रॉपर्टीज के बारे में आप सब जानते होंगे और हम सबके घरों में तुलसी होती ही है, इसीलिए तुलसी के बेनिफिट्स को नजरअंदाज बिल्कुल ना करें। तुलसी ले करके उसके कुछ पत्ते तोड़ करके हनी में मिक्स करके डेली अपने बच्चे को दें। विंटर्स में ये रेमेडी इम्यूनिटी इम्प्रूव करने में हेल्प करती है और कफ होती है तो ये बहुत ही अच्छी रेमेडी है बच्चे के गले को सूद करने की और ईज रखने की। तो तुलसी और हनी का कॉम्बिनेशन भी कफ में आप अपने बच्चों को देते रहें। एक बार जरूर ये नुस्खे ट्राई करें, आई होप कि आपको बहुत ज्यादा बेनिफिशियल होंगे। कई बार गार्गलिंग भी जो है बच्चे को रिकमेंड की जाती है, गरारे जिसको बोलते हैं वो बच्चे को रिकमेंड किए जाते हैं, लेकिन क्योंकि बच्चे छोटे होते हैं और वो गार्गलिंग नहीं कर पाते हैं तो इससे बेटर है कि जो बाकी सारी रेमेडीज हैं आप उनको ट्राई करें। अगर बच्चे गार्गलिंग कर सकते हैं तो थोड़े से गुनगुने पानी में नमक और थोड़ी सी हल्दी डाल करके दिन में 2 बार बच्चे को गार्गलिंग करवाएं। उससे बच्चे के गले की खराश, पेन और रेडनेस वगैरह सब कुछ दूर होगी और ये बहुत ही इफेक्टिव रेमेडी है। तो फ्रेंड्स, इसके अंदर मैंने आपको 5-6 रेमेडीज बताई, आई होप कि आपको वो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल लगी होंगी। अगर इनमें से कुछ भी आपको काम आ जाए या आपको कोई भी हेल्प मिली हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना और इस वीडियो को शेयर करना ताकि बाकी सारे लोग भी इससे हेल्प ले सकें। टिल देन, दिस इज प्रियंका साइनिंग ऑफ। यू डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माई चैनल। आई वुड लाइक टू सी यू बैक इन माई नेक्स्ट वीडियो। बाय बाय।